अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, आज मैं आपको F&d T400x का साउंड टेस्ट करवाऊँगा। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। चलिए उस गाने में देखते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आपने इस वूफर का साउंड टेस्ट सुन लिया, इसके साउंड सुन लिए, एकदम ज़बरदस्त इसकी साउंड है। और इस पे कोई और सॉन्ग लगा के देख लेते हैं। दोस्तों, जैसा कि आपने इस वूफर का साउंड सुना है, इसकी बेस तो कमाल की बेस है। मतलब सीने को लगती है, जाके सीधी डायरेक्ट असर करती है बेस। और बाकी ज़बरदस्त साउंड है इस मॉडल के F&d के T400x के। और तो अगर ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए और नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। ओके, अल्लाह हाफिज़।